क्या आपको या आपके पास सोने वाला कोई खर्राटे लेता है? क्यों होता है ऐसा? जब हम गहरी नींद में जाते हैं तो हमारे गले की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं। इससे सांस की नली थोड़ी संकरी हो जाती है। अब जब हवा जबरदस्ती इस संकरे रास्ते से गुजरती है तो उसमें कंपन होती है और यही कंपन खर्राटे की आवाज बनाती है। अगर आप मोटे हैं, थके हुए हैं या पीठ के बल सोते हैं तो खर्राटे आने की संभावना बढ़ जाती है। लगातार खर्राटे स्लीप एपनिया का संकेत ही हो सकते हैं, जो एक गंभीर नींद से जुड़ी समस्या है। ऐसे ही हेल्थ फैक्ट्स के लिए फॉलो करना न भूलें।